हेलो फ्रेंड्स, मैं अमर नोगरे आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ आया हूं। आज का मेरा प्रोडक्ट है एलिमेंट वेलनेस का कफनील कफ रिलीफ फार्मूला। ये मेरी कंपनी माई लाइफस्टाइल मार्केटिंग ग्लोबल प्राइवेट लिमिटेड ने उन लोगों के लिए बनवाया है जिन्हें एस्थेमेटिक की शिकायत है, जिन्हें कफ की शिकायत है, जिन्हें बार बार खांसी आती रहती है, ड्राई और वेट खांसी जिसे कह सकते हैं। इसमें बेस्ट हर्ब्स डाली गई है 7-8 प्रकार की, जिसमें मेजर रोल निभाती है तुलसी, वसका, पीपली जैसी बेस्ट हर्ब्स है इसमें। तो इसे काफ़ी सारे लोग यूज़ कर सकते हैं और अपनी कफ़ की शिकायत को दूर कर सकते हैं। इसे कौन से भी एज के लोग ले सकते हैं। ये मेरी कंपनी ने बनवाया है बेस्ट तरीके से। तो इसे 2019 में बेस्ट हेल्थ केयर अवार्ड मिला था एलिमेंट वेलनेस को, और इसे आयुष प्रीमियम मार्क भी है। मैं इसे आपको दिखाना चाहूँगा। आप देख पा रहे होंगे एलिमेंट वेलनेस कफनील कफ रिलीफ फार्मूला। इसमें ये दिया गया है नीचे तुलसी, वसका एंड अदर बेस्ट 7 हर्ब्स ये दिखाया है। उसके बाद इसमें आयुष प्रीमियम मार्क भी दिखाया है, और ये अवार्ड जब विन हुआ था 2019 में एज अ बेस्ट हेल्थ केयर अवार्ड बाय द टाइम्स ऑफ इंडिया। और इसमें ये पूरी इंग्रेडिएंट्स दिख रहे हैं, लगभग 7-8 प्रकार के इंग्रेडिएंट्स हैं। इसमें जो क्वांटिटी दी गई है, जो मार्केट में जो आजकल कफ के आते हैं उसके कंपैरिजन में ये काफ़ी क्वांटिटी ज़्यादा है, और इसका रिज़ल्ट उनके कंपेयर में बेहतरीन है। इस प्रोडक्ट को लेने के बाद आपको नींद भी नहीं आएगी, क्योंकि इसमें अल्कोहल नहीं है, इसमें शुगर एडेड नहीं है, तो थोड़ा सा नौजिया टाइप का भी लगेगा नहीं आपको। इससे बेहतर रिज़ल्ट आएगा, और ये पूरे बॉडी पर मतलब कफ पे काफ़ी अच्छा काम करेगा। आप कौन से भी कैटेगरी के लोग इसको ले सकते हैं। दिन में 3 बार लीजिए, 10-10 ml का डोज लीजिए, इसका बेहतरीन रिज़ल्ट आएगा। मार्केट रेट से ये काफ़ी सस्ता पड़ेगा, जैसे कि इसका 195 प्राइस है और 100 ml में आता है। और इसमें जो अगर कोई कहता है कि अगर ये प्राइस ज़्यादा है, तो इसके क्वांटिटी जो हर्ब्स की क्वांटिटी दी गई है ml में या फिर mgs में, तो उसको अगर कंपेयर करें तो ये काफ़ी सस्ता भी पड़ेगा। प्लस इसमें आयुष प्रीमियम मार्क भी दिया गया है, तो ऑब्वियसली इसकी गुणवत्ता जो पावरफुलनेस है वो बढ़ जाती है। तो इसी वर्ड्स के साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि आप इसे यूज़ कीजिए और लोगों के साथ शेयर कीजिए, और मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और ये काफ़ी लोगों तक फैलाइए। थैंक यू वेरी मच।